आज मैं जैम रोल बनाऊंगी। हमें चाहिए ब्रेड, बेलन, जैम एंड चेरी। हम इस ब्रेड को फ्लेयर करेंगे। टाइट करो, थोड़ा टाइट दबा के, बस। तीनों ब्रेड ले ली। हम इस पे जैम लगाएंगे। अच्छे से करो, फैलाओ सारी तरफ। स्माइल। हमने इस पे जैम लगा दिया। हम इस पे चेरी लगाएंगे। लगाओ। बस स्प्रेड करो, दूसरे पे लगाओ और लगाओ ना साइड में। मैं इतनी लगाती हूँ, हो जाएगी। लगाओ बस। इस पे टूटी फ्रूटी स्प्रेड कर दी। अब इनको रोल करेंगे। मैं जल रेडी। थैंक यू। थैंक यू।